कावा ज़रूर बनाकर पिए, बहुत ही मज़े का कावा बना है। सर्दी के मौसम में नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, सर में दर्द हो, भूख ना लगे, अगर कोई भी मसला हो तो आप ये कावा ज़रूर बनाकर पिए। अपना और अपने बच्चों का और बड़ों का सर्दी में ख़ास ख्याल रखा करें। जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शगुफ्ता, आप देख रहे हैं शगुफ्ता किचन यूट्यूब चैनल। सबसे पहले नया साल मुबारक हो आप सबको। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको ढेरों खुशियाँ नसीब करे। आज मैं फिर हाज़िर हूँ एक बहुत ही मज़ेदार नई रेसिपी के साथ। ये सर्दियों की स्पेशल मैं कावा बना रही हूँ। नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, बच्चों को बड़ों को बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप एक बार ज़रूर बनाकर पिएँ और अपने बच्चों को भी बनाकर दें। सर्दी के मौसम में ये बहुत मज़े का बनता है और बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। कावा बनाने के लिए मैंने चूल्हे में आग जला ली है। ऊपर सबसे पहले देचकी रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देचकी में डालेंगे 1/2 लीटर पानी। 1/2 लीटर पानी से 4 से 5 कप तैयार होगा हमारा कावा। कावा बनाने के लिए मुझे किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। 1 टीस्पून मैंने सौंफ ली है, 1/2 टीस्पून मैंने अजवाइन ली है, इंच का टुकड़ा लिया है मैंने अदरक का, उसके मैंने इस तरह के 4 पीस बना लिए थे। 1 मोटी इलायची ली है, 2 छोटी सब्ज़ इलायची मैंने ली हैं, 2 दालचीनी की स्टिकें ली हैं। सब मसाले को डाल देंगे, लेकिन अदरक को कूट कर डालेंगे। अदरक साबुत डालेंगे तो कड़वा हमारा कावा तैयार होगा, तो इसलिए हम इसको कूट लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब चीज़ों को डाल देंगे। इस तरह मैंने सब्ज़ फ्रेश पुदीना लिया है। जितनी मुझे ज़रूरत पड़ेगी मैं उतना ही डालूँगी। अदरक मैं लंगरी में डाल के कूटने लगी हूँ, कूट के आपको फिर मिलती हूँ। अदरक को मैंने इस तरह कूट लिया है। अब हम ये डालेंगे। इसी लंगरी में मैं पानी लूँगी और पुदीने को धो लूँगी। आप भी पुदीने को अच्छी तरह धो लें। इसमें घास वगैरह भी होती है और डस्ट वगैरह भी होती है, ये अच्छी तरह वॉश कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैं पुदीना मैंने डाल दिया है। अब हम इस पर ढक्कन दे देंगे। तकरीबन 4 से 5 मिनट ये अच्छी तरह हमारा कावा तैयार हो जाएगा। फिर आपसे मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 5 मिनट हो चुके हैं। ढक्कन उठा के चेक करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए माशाल्लाह कावा हमारा तैयार हो चुका है। कितनी ज़बरदस्त इसका कलर आया है। फ्रेश ही पुदीना था और अच्छी वाली सौंफ थी, अजवाइन, सब कुछ ताज़ा फ्रेश था। ये देखिए अब हम चूल्हे से उतार लेंगे। ला हमारी अब मैं कप में कावा डालने लगी हूँ। सर्दी का तोड़ लाजवाब कावा हमारा तैयार हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप भी इस तरह कावा बनाएं, अपने बच्चों को, अपने बड़ों को ज़रूर दें। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सर दर्द, पेट में दर्द हो, भूख ना लगे, बुखार हो, सर्दी में कोई भी मसला हो तो उसके लिए कावा बहुत फ़ायदेमंद है। इस तरह शहद लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1-1 चम्मच डालेंगे शहद की। मिक्स करेंगे। अपना और अपने बच्चों का और बड़ों का सर्दी में ख़ास ख्याल रखें। सर्दी के मौसम में बाहर जाने से पहले गर्म कपड़े और टोपी वगैरह पहन कर जाया करें। अपना ख्याल रखें। कावा ज़रूर बनाकर पिएँ, बहुत ही मज़े का कावा बना है। सर्दी के मौसम में नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, सर में दर्द हो, भूख ना लगे, अगर कोई भी मसला हो तो आप ये कावा ज़रूर बनाकर पिएँ। अपना और अपने बच्चों का और बड़ों का सर्दी में ख़ास ख्याल रखा करें। जब भी बाहर जाए गर्म कपड़े, टोपी वगैरह पहनकर बाहर जाया करें। तो बहन भाई मेरे चैनल पे नए हैं, उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये बहुत ज़रूरी है। अपना ख्याल रखें। आप मुझे इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।